हाय फ्रेंड्स, मैं हूं सजदा और आज मैं आपको कुछ ऐसे घरेलू उपाय के बारे में बताऊंगी जिनकी मदद से आप अपने चेहरे के ओपन पोर्स को ठीक कर सकते हैं। चेहरे पर मौजूद ओपन पोर्स त्वचा के अनहेल्दी होने की ओर इशारा करते हैं या आपके लुक और खूबसूरती को भी बिगाड़ सकते हैं। हालांकि घरेलू उपाय के जरिए इन्हें ठीक किया जा सकता है। बढ़ते प्रदूषण और केमिकल युक्त ब्यूटी प्रोडक्ट्स के ज़्यादा इस्तेमाल से आज के समय में लोग त्वचा संबंधी परेशानियों से जूझ रहे हैं। पिंपल्स और एक्ने के कारण त्वचा के पोर्स खुल जाते हैं, जिनके बाद चेहरे पर ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स की समस्याएं भी बनने लगती है। अगर आपकी स्किन पर बड़े पोर्स हैं तो यह ऑयली त्वचा या जींस के कारण भी हो सकते हैं। यह खुले हुए छिद्र त्वचा को सूखा और डल बना सकते हैं। गर्मी में पाया जाने वाला पपीता त्वचा के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है। पपीते का पेक ओपन पोर्स की समस्या को दूर करने में मदद करता है। यह त्वचा में कसाव लाने के साथ ही इसे टोन भी करता है। अपनी त्वचा से ओपन पोर्स को ठीक करने के लिए हर तीसरे दिन पपीते का पेक लगाना चाहिए। इसके लिए पके हुए पपीते को अच्छी तरह पीस लें और इस पेस्ट को चेहरे पर लगाकर 20 मिनट तक रखें, फिर पानी से फेस को धो लें। अंडा स्वास्थ्य के साथ साथ आपकी त्वचा के लिए भी फायदेमंद होता है। यह ओपन पोर्स को भरने के साथ ही स्किन को ग्लोइंग भी बनाता है। इसके लिए अंडे के सफ़ेद हिस्से में 2 चम्मच ओटमील और 2 चम्मच नींबू का रस मिला लें। इस मिक्सचर को चेहरे पर लगाकर करीब आधा घंटा तक रहने दें, फिर साफ पानी से चेहरा धो लें। हफ्ते में 2 बार इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। त्वचा के लिए एलोवेरा जेल काफ़ी फायदेमंद होता है। यह स्किन को मॉइस्चराइज करने के साथ ही फेस को ग्लोइंग भी बनाता है। इसके लिए ताजे एलोवेरा जेल से चेहरे की कुछ देर तक मालिश करें और 10 मिनट बाद चेहरा धो लें। मुल्तानी मिट्टी और ग्रीन टी को मिलाकर एक मास्क बनाइए। ग्रीन टी में मौजूद कैफीन और मिट्टी के रोम छिद्रों को कसने में मदद करता है, क्योंकि ये दोनों तेल के उत्पादन को कम करते हैं। इसके कारण रोम छिद्रों में कसाव आता है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों को शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरे वीडियो से रिलेटेड नोटिफिकेशन मिलता रहे। बाय बाय फ्रेंड्स।